जंगल में सुल्तान अपने बच्चे पीचू को शिकार सिखाने के लिए जंगल ले गया है कि शिकार कैसे किया जाता है। परिंदे उनके ऊपर शोर मचा रहे हैं। सुल्तान अपने बच्चे को कहता है कि हमेशा हवा की सिमत को देखो शिकार के दौरान। फिर सुल्तान अपने बच्चे को कहता है कि जल्दी ना करो, पहले ऑब्जर्व करो फिर हमला करो। और अचानक उनके सामने एक हिरन आ जाती है। लियो उन पर हमला कर देता है और खुशी बाप को कहता है कि मैं सीख रहा हूँ। फिर सुल्तान अपने बच्चे को कहता है कि तुम्हें नेचर का इज्जत करना चाहिए जब आपके पास ताकत हो, और दोनों हिरन को छोड़ देते हैं।